बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमारा चैनल हेल्थ रिव्यू एंड नॉलेज। जैसे कि आपकी खिदमत में मैं हाज़िर हुई हूँ एक टॉपिक को लेके। आज जैसे कि आप जानते हैं सर्दियाँ हैं और नज़ला ज़ुकाम और बुखार आम हो गया है सर्दियों में। तो आप जानते हैं ख़ास तौर पे बच्चों में ज़्यादातर, बड़ों में भी होता है लेकिन बच्चों में आपने देखा होगा कि ज़्यादातर बच्चे बीमार रहते हैं और सर्दियाँ उनको बहुत इफ़ेक्ट करती हैं और बच्चों को ज़्यादातर छुपाना पड़ता है बड़ों की निस्बत। और इतने मोटे मोटे कपड़े पहनाना, ये वो सारा कुछ उनको बहुत कवर करना पड़ता है बच्चों को। तो सर्दियाँ ज़ाहिर सी बात है और बच्चों को सर्दी आम तरह लग जाती है सर्दी। और इसके लिए मैं आपके पास लेके आई हूँ एक पेनाडोल, जिसके बारे में आपको बताती चलूँ कि पेनाडोल मैंने ख़ुद भी अपने बच्ची को ये दिया है और अच्छा है। बुखार हो या लगे आपको बच्चे को लगे कि जिस्म में दर्द है, फील हो आपको ऐसा कि बच्चा ऐसे सुस्त सुस्त लग रहा है, तो आप इसको डॉक्टर की हिदायत से आप इसको अगर छोटा बच्चा है 1 to 6 मंथ्स का है तो आप इसको ड्रॉपर की मदद से पिला सकते हैं। अगर बच्चा थोड़ा बड़ा है तो आप इसको स्पून की मदद से पिला सकते हैं। बहुत अच्छा है, मैंने ख़ुद भी यूज़ किया है और मेरा बच्चा जो है और इससे जल्दी ठीक हो जाता था, रिलीफ मिलता था उसको बुखार में। और जिस्म में दर्द हो तो उसको रिलीफ मिलता था इसमें। बहुत अच्छा है, मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि पेनाडोल आपको लेना चाहिए, बच्चे को देना चाहिए। ये 30 ml का होता है और ये शुगर फ्री होता है। पैरासीटामोल इसमें शामिल है और चिल्ड्रेंस के लिए बहुत अच्छा है, छोटे बच्चों के लिए ख़ास तौर पे बहुत अच्छा है, इफ़ेक्टिव है। और हम इसकी प्राइस के बारे में बात करते चलें तो इसकी प्राइस है 71 और बहुत अच्छा है। आप भी इसको यूज़ कर सकते हैं। इसमें ड्रॉपर दिया जाता है, ड्रॉपर की मदद से आप इसको जो है ना बच्चे को आप आसानी से पिला सकते हैं। आज के लिए इतना ही। हमारे साथ जुड़े रहिएगा और अच्छी अच्छी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।